क्या आप भी ड्राई कफ में वेट कफ वाला सिरप लेते हो? गलत दवा आपकी खांसी को और बढ़ा सकती है। ड्राई कफ मतलब सूखी खांसी बिना बलगम। इसके लिए चाहिए सुप्रेसेंट सिरप जैसे डेक्स्ट्रोमेथाफेन। यह खांसी को रोकने में मदद करता है। वेट कफ मतलब खांसी के साथ बलगम। इसके लिए चाहिए एक्सपेक्टोरेंट सिरप जैसे एम्ब्रेक्सोल, गुआफिनिसिन, प्रोमैक्सिन। ये बलगम को पतला करके बाहर निकालते हैं। गलत सिरप लेने से खांसी और बिगड़ सकती है। ऑलवेज चेक लेबल एंड कंसल्ट अ फार्मासिस्ट। ऐसी और मेडिकल इंफॉर्मेशन के लिए फॉलो एंड सब्सक्राइब करें माय यूट्यूब चैनल। थैंक यू सो मच।